सुबह उठते ही आपका गला जाम हो जाता है या फिर बलगम निकलने लगता है तो ये 5 आदतें आपने जरूर आजमानी चाहिए। नंबर 1, सुबह उठते ही गुनगुना पानी पीजिए, आपका गला साफ हो जाएगा और बलगम भी ढीला हो जाएगा। नंबर 2, 1 चुटकी हल्दी गर्म पानी या दूध में डाल के लीजिए, इससे बलगम सूखता है और आपकी इम्यूनिटी भी बढ़ती है। नंबर 3, स्टीम जरूर लीजिए, नाक और गले की जकड़न तुरंत इससे खुल जाती है। नंबर 4, तले भुने और डेयरी प्रोडक्ट से आपको बचना चाहिए। नंबर 5, सुबह सुबह अनुलोम विलोम प्राणायाम आपने जरूर करना चाहिए, आपके सांस की नली को ये साफ कर देता है। रोज सीखे नया फंडा, फॉलो करें फिटनेस फंडा। और हाँ, आप जिनकी करते हो केयर, उन्हें ये वीडियो जरूर करें शेयर।